चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाता है। आज उनकी गाड़ियों का पापड़ी बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी का लगता है। लगता है यही गाड़ी चोरी का, मगर उसे देखने से पहले। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है उसे मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें यह वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे दोस्तों के पास शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय सरस्वती माँ लिख दो। और देखो गाड़ी का पापड़ी बन गया।